देखिए दोस्तों, पाइप गरम कर रहे हैं, अभी लगाएंगे। कॉलर सॉकेट बना रहे हैं। वीडियो में बने रहिए। अभी गरम हो गया है, चेक कर रहे हैं। वीडियो में बने रहिए। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। देख सकते हैं, आप लगाएंगे। पहले सोलर लगा लेते हैं, उसके बाद जो है कि पाइप लगाएंगे। पहले सोलर लगा देते हैं फटाफट। उसके बाद आप देखिए पाइप लगा रहे हैं। थोड़ा सा इधर हो, थोड़ा सा पचक गया, उसको सही करके अभी लगा के सीधा कर देते हैं। देखिए एकदम बढ़िया से लग गया, फिक्स हो गया।